अस्सलामुअलैकुम भाइयों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इरशाद कोटाकोट फार्म। तो भाइयों, आज नया अपडेट आया है। माशाल्लाह 2 बकरे आए बहुत ही अच्छी क्वालिटी पर और सेल पर। तो इंशाल्लाह इनकी डिटेल प्राइस वगैरह सब बताएंगे हम आपको। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि बकरों से रिलेटेड वीडियो आपको देखने को मिलते रहे। और मेन चीज़ भाई, ये दोनों ही बकरे जो है माशाल्लाह, जो भाई हमारे बोलते हैं ना कि अच्छे हाइटेड बकरे बनने वाली चीज़, जो हेवी बनाने के शौकीन रहते हैं, जैसे कि 40-41 हाइट की, वो उससे बोलते हैं कि बकरे बने ऐसा बकरा दो, तो इंशाल्लाह उनके लिए बहुत अच्छी चीज़ है भाई। क्योंकि डिटेल माशाल्लाह बहुत बढ़िया है बकरों की, दोनों की। इंशाल्लाह अभी बताते हैं हम आपको। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले इस बकरे से शुरू करते हैं। माशाल्लाह इसकी देखिए क्वालिटी, चेक करिए भाई। बकरे के चारों खुर मार्बल है माशाल्लाह। आगे से नोस पिंक है, गुलाबी के अंदर है। चेहरे का रुबाब देखिए माशाल्लाह, बहुत अच्छी झालर पट्टी का बकरा है। सिक्के की क्वालिटी, चेहरा बहुत मोटा चेहरे का बच्चा है माशाल्लाह, देखिए। ठीक है भाई। और इसकी हाइट है भाई 37 से 38 इंच हाइट है बकरे की। ठीक है। और मेन चीज़ भाई, सबसे स्पेशल इसके अंदर यही है कि अभी अदंत है, 0 दांत पर है माशाल्लाह, जो कि बहुत ही कम बकरे बनते हैं। और बनने वाली चीज़ है, मतलब जिसको बोलते हैं ना ओरिजिनल बनने वाली। क्योंकि अदंत पे माशाल्लाह इतनी अच्छी ग्रोथ है बकरे की। और बॉडी वेट होगा इसका कम से कम 55-60 किलो समथिंग होगा। बहुत बड़े फ्रेम का बकरा है माशाल्लाह, बहुत मोटा है। देखिए स्ट्रक्चर देखिए बकरे का, पाँव वाँव देखिए माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त है। देखो भाई, एक बार खोल के बता दो उसको। चलाओ चलाओ उधर, छोड़ दो, चलो छोड़ दो, छोड़ दो, चाल वाल दिख जाएगी। देखो भाई बकरा माशाल्लाह, चीज़ बहुत ज़बरदस्त है यार। हाँ निकालो ना, ज़रूर लग जाएगा। हाँ जान दो, भगा दो, भगा दो थोड़ा। देखो भाई, माशाल्लाह बकरा चीज़ बहुत शानदार है। बांध दो इसको, वापस बांध दो, बांध दो। इसके दांत बताओ एक बार। बिल्कुल छोटे दांत है माशाल्लाह। अभी तो शायद लग भी नहीं रहा कि दांत करेगा भी कि नहीं करेगा, थोड़ा बहुत टाइम में। देखो देखो, बिल्कुल बारीक दांत का बकरा है। ठीक है, ले जाओ, बांध दो। अगर कोई भाई को हाइट की वीडियो चाहिए तो मिल जाएगी भाई। ठीक है, बहुत बढ़िया बकरा है माशाल्लाह। इसकी प्राइस हमने रखी है भाई 25,000 रुपये। जिस किसी भी भाई को लेना हो तो ले सकता है भाई। ठीक है भाई, 25,000 रुपये प्राइस है बकरी की। बकरी की क्वालिटी आप देख सकते हैं माशाल्लाह, चीज़ भी है भाई। 37 से 38 इंच हाइट है, अदंत बच्चा है, 10 एक महीने का होगा हमारे अंदाज से भाई। और बनने वाली चीज़ है, मतलब अभी से माशाल्लाह 37-38 है, तो इंशाल्लाह आगे चल के अगर कोई इसको रखता है और उसकी हयात रहती है तो इंशाल्लाह नामी गिरामी चीज़ बनेगी भाई। और खूबसूरत भी है माशाल्लाह, कलर का भी बहुत बढ़िया है बकरा। ठीक है, चारों खुर मार्बल है, आगे से गुलाबी में भी है। तो आगे चल के इंशाल्लाह अच्छी खूबसूरत चीज़ बनेगी भाई। चलो अब इस बकरे पर आते हैं भाई। ये देखिए भाई, ये भी बहुत मोटा बच्चा है माशाल्लाह। पैरों की मजबूती देखिए और फ्रेम देखिए बकरे का। इसकी 38 के करीब हाइट है भाई, 38-39। देखिए बहुत मोटा बकरा है ये भी माशाल्लाह, देखिए। इसके भी सिक्के की क्वालिटी और मजबूती बहुत शानदार है माशाल्लाह बकरे में। खोलो इसको भी, खोलो एक बार, खोलो। इसका बॉडी वेट भाई होगा 58-60 किलो समथिंग बॉडी वेट होगा। 38-39 के समथिंग हाइट होगी। रहने दो, रहने दो। दोनों ही बकरे माशाल्लाह बहुत शानदार है। और ये 2 दांत है भाई, ये फ्रेश 2 दांत बकरा है। ठीक है, और बनने वाली चीज़ है माशाल्लाह। ये भी 2 दांत पर ही बहुत अच्छी ग्रोथ है बकरे की। 58-60 किलो बॉडी। हाँ भगाओ, थोड़ा चल के दिखेगा, भगा दो। देखो भाई, चलने के बाद ही भाई बकरा थोड़ा नज़र आता है खुल के। देखो
रस्सी क्या है, पाँव में उलझ रही, इनके गले में लपेट दिया करो जब छोड़ो। देखो भाई माशाल्लाह दोनों ही बकरे। और इसकी प्राइस हमने रखी है भाई 22,500 रुपये। जो 2 दांत वाला है ना वाइट वाला 22,500, वो 25,000 रुपये का। जिस किसी भी भाई को लेना हो तो कांटेक्ट कर सकता है भाई। उधर भगा दो उसको, उस साइड भगा दो। हमारी लोकेशन है भाई राजस्थान के अंदर, कोटा सिटी दशहरा ग्राउंड के पास। आपको इन दोनों में से आप ये जोन सा ही बकरा लेना है तो उसका स्क्रीनशॉट हमारे दिए हुए नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस अलग ही रहेगी आपके लोकेशन के हिसाब से जो भाई भी लेगा। तो ठीक है भाई, दुआओं में याद रखें, हमारी वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।